वीडियो देखने के लिए वीडियो को फुल वॉच करना, इसमें पूरा मजा आने वाला है। यही रहे तुम सबको ये साबित दिख रहा है चूंकि ये ही है सुपर बाइक की साबित। भाई लोग आप सभी को कैसा लगा बताओ कमेंट सेक्शन में। अभी बताना मत बोलो कभी देखा था तुमने सुपर बाइक? नहीं देखा था भाई साहब। अभी बता दो आप सभी को, बता दो इसका माइलेज है पर आवर 60,000। बच्चे लोग इधर पाने के लिए चैनल को लाइक करना। क्या बात है, सही पानी के अंदर चला गया। अब यहाँ पे हम लोग जंगल टेस्ट कर रहा है भाई लोग। भाई यहाँ पे चला गया था, धुआं निकल गया। ये बहुत खतरनाक है, कुछ नहीं होता। ओके हो गया। इस तरह का वीडियो देखने के लिए अब हम लोग जंगल टेस्ट कर रहे हैं भाई लोग। जंगल बाइक टेस्ट कर रहे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। मजा आने तो यहाँ पे ये पानी में भी जा चुका है, लेकिन अब तक तो पानी झेल लिया। अब देखो पूरा का पूरा ऐसे भाई साहब भाई साहब उठाओ। पानी के ऊपर से चलाया पूरा का पूरा। ओ माय गॉड, ये अंदर कैसा हो गया? इस तरह का पानी के वीडियो अंदर देखने जाता है के तो थोड़ी देर के लिए बंद रहता है। पूरा पानी के अंदर अब जा रहा है। मतलब कुछ भी। क्या बात है, सही बात है। इसका पावर देख लिया होगा भाई लोग। ओ माय गॉड, पानी के अंदर चला। और भाई साहब ये सुपर बाइक, और अब लोगों को पता चल चुका होगा क्या फुल वाटर में ये सुपर बाइक झेल पाएगा। आधा पानी में तो झेल लिया, अब देखने वाला है पूरा का पूरा फुल वाटर के अंदर क्या ये सुपर बाइक अंदर सर्वाइव कर पाएगा। चलो इस बार देखते हैं। सही बात। ओ भाई साहब अभी भी चल रहा है क्या? चल रहा है कि नहीं? चल रहा है कि नहीं? ओह शिट, ओ माय गॉड। ओ भाई साहब चलो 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 यार, चलो चलो। अबे आके बंद हो चुका है भाई लोग। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर से करना। ये गड्डी इतना टकरा है जो कि यहाँ से उड़कर पानी तक आ चुका है। अभी थोड़ा बहुत बंद हो चुका है। अगर आप वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह फन अलग टाइप का अलग ही किस्म का कंटेंट देखने के लिए नोटिफिकेशन नहीं जा रहे तो अनसब्सक्राइब करके फिर से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को टिक करके लीजिए। इस तरह से वीडियोस देखना आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो अनसब्सक्राइब करिए।